guys, this is Manara Chopra, Tollywood and Bollywood star. This is a shout out for Reva Kumar, who is a specialist from the past 35 years in Vastu Shastra. She is an amazing Vastu consultant for home, businesses, offices and corporates. She has this amazing sense where she can actually judge the negative and positive things happening in the building as well as in the human body. This is so amazing. And she has got these amazing remedies where you can actually cure the problem using scientific methods without even considering to demolish the structure. I strongly recommend that you guys should be like consulting her for wealth, happiness, prosperity, and whatever questions you have in your head in regard to your future or whatever happening. She specializes in healing spaces with Vastu and living in harmony with earth. So what are you waiting for? Just go and consult Reva Kumar and get rid of all your worries. Vastu is the ancient wish for a happier family life? Are you struggling with your career or personal finances? The ancient Indian architectural science of Vastu Shastra has been used for centuries to help people come into harmony with their environment. Introducing Reva Kumar, PhD, the Bay Area's premier authority in Vastu Shastra. Our lives were really hectic. We just had no positive energy in our house. Yeah, we were looking for some guidance to take our family into the right direction. Reva came into our house and actually helped us bring in more positive energy into our home. And as a result, Roberto got a new job with great benefits, and we've been a lot happier since then. It's been great meeting Reva and helping us bring more positive energy to our whole family. We already know taking care of mind and body is very important. Same way, giving attention to your living and workspace can create incredible change in your life. To learn more information or to schedule a consultation, call or go online today. रेडियो जिंदगी के प्यारे लिसनर्स, आप सभी को वेलकम करना चाहूंगी इन दिस अमेजिंग शो जिसका नाम है मॉर्निंग टी विद रीवा कुमार। जी हाँ, आज इतनी मस्त मॉर्निंग है, मदहोश करने वाली, और यहाँ पे एक चाय के चुस्के के साथ हम बातें करेंगे रीवा कुमार से। अभी इनके बारे में आपको पता ही है, फिर भी मैं कहना चाहूंगी कि रीवा कुमार इज द फाउंडर ऑफ डिवाइन वास्तु कंसल्टेशन एंड रिसर्च सेंटर विच इज नाउ नोन एज वर्ल्ड ऑफ डिवाइन वास्तु। यू नो, इट हैज बीन कंसेप्चुअलाइज बाय रीवा कुमार इन 1987। तो सोचिए, आई मीन फॉर ऑल दोज इयर्स शी हैज बीन हेल्पिंग पीपल विथ ऑल हर नॉलेज अबाउट वास्तु। तो चलिए बातें करेंगे रीवा कुमार से। रीवा जी नमस्कार एंड वेलकम टू रेडियो जिंदगी। गुड मॉर्निंग रिनी, रेडियो जिंदगी के सभी लिसनर्स, आपको भी प्यार भरा नमस्कार। गुड मॉर्निंग, यस, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कह रहे ना कि चाय का कप है, चुस्की है। चाहे आप अपने ऑफिस में बैठे हैं, चाहे अपने घर में बैठे हैं, इस खूबसूरत खूबसूरत बहुत ही अच्छे मौसम को इंजॉय कर रहे हैं। और रिनी, क्यों भी नहीं इंजॉय करें, क्योंकि एवरीबडी इस लोग कह रहे कि वेलकम करने के लिए, पॉजिटिव एनर्जी को वेलकम करने के लिए। और खास तौर पे देखा जाए तो जो फेस्टिवल स्टार्ट हो चुके हैं जब से गणेशा जी आए थे आपके गणपति बापा, नाउ एवरीबडी सो एक्साइटेड टू वेलकम माँ दुर्गा, जो दुर्गा पूजा के दिन आ रहे हैं।
और उसके लिए उसी के साथ ही साथ देखा जाए तो अकॉर्डिंग टू आवर इंडियन मिथोलॉजी या अगर आप देखें हमारे सारे फेस्टिवल्स अब स्टार्ट हो चुके हैं। अभी दुर्गा पूजा आ रही है, दुर्गा पूजा नवरात्रि पूजा जिसको हम साथ में लेते हैं, डांडिया रहेगा, खूब रहेगा। इसके बाद में ही आ जाता है लेडीज का फास्ट, जैसे जब करवा चौथ हटेगा तो देन इट विल स्टार्ट आपका दिवाली पूजन है। तो सबके सब फेस्टिवल्स इस पर थोड़ा जल्दी तो आ रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ में फिर थैंक्स गिविंग, क्रिसमस, तो हर किसी का मूड बहुत ही पॉजिटिव है। एवरीबडी इज प्रेइंग कि ये पॉजिटिव एनर्जी आ रही है, हम उसको बहुत अच्छी तरह से वेलकम करें। वेल रेवा जी, मैं सभी को ये बताना चाहूंगी कि अगर वे आपके साथ मिलना चाहते हैं, अपॉइंटमेंट फिक्स करना चाहते हैं, तो क्या करना होगा। सबसे पहले तो नंबर नोट कर लीजिए 6825213263 या फिर 5108683338। यू कैन ऑलवेज ईमेल divineavc@gmail.com। और सबसे ज्यादा जरूरी तो ये है कि आप जरूर चेक करें worldofdivinevastu.com, बिकॉज इट्स सच एन इन्फॉर्मेटिव वेबसाइट कि आप वहां पे जाओगे तो यू विल ऑलरेडी बी इन दैट जेन मोड एंड यू विल नो दैट व्हाट यू हैव टू डू व्हेन यू आर इन ट्रबल एंड यू थिंक दैट इट इज समथिंग रिलेटेड टू वास्तु। तो रेवा जी, यू हैव बीन इन दिस फील्ड विद ऑलमोस्ट 34 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस विद इन्यूमरेबल फॉलोअर्स, वो भी यहां पे बे एरिया में नहीं, वर्ल्ड wide, and a lot of people have been benefited by your knowledge. तो ये बताए कि ये नवरात्रि का जो सीजन आपने सुबह सुबह छेड़ दिया इसके बारे में, तो अभी मैं जानना चाहती हूँ हमारे लिसनर्स के लिए कि ये नवरात्र में क्या स्पेशल करना चाहिए ताकि यू नो हमारे घर में शांति सुख सब कुछ बने बनाए रखा जाए। रिमी जी, बिल्कुल आपने सही कहा। Everybody knows that All of us are growing up as a part of Hindu culture. So you know that puja and yoga are everyday activities. But on the other side, additional option one thing, how we can keep negative vibes far from our house or from our life. And uska ek hi answer hai, that is a vastu shastra, the correct answer. हम जैसे कि बोला है कि पॉजिटिविटी के साथ इस एनर्जी को फील करना चाहते हैं। आप हमेशा याद रखिए कि हम लोग इस यूनिवर्स के साथ में जुड़े हुए हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन मैट इज वेरी इंपॉर्टेंट रोल प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइफ, क्योंकि जो हम लोग बोलते हैं वही हमारी वॉल्स के साथ में, हमारी ड्वेलिंग के साथ जुड़ के हमारे साथ में वापस आता है। अगर आप अपने थॉट्स को नेगेटिविटी में रखेंगे या 24 घंटे नेगेटिविटी में रहेंगे तो वो नेगेटिव एनर्जी ही आपके सराउंडिंग्स में आ जाएगी, लेकिन अगर आप पॉजिटिव के साथ रहेंगे तो पॉजिटिव एनर्जी आपको फायदा देगी। अब यहाँ पे हमको देखना है कि अगर जैसे कि हम फेस्टिवल ले रहे हैं, इट मीन्स टू गेट ब्लेसिंग, इट मीन्स टू गेट पॉजिटिव एनर्जी, नॉट नेगेटिविटी। उस पॉजिटिव एनर्जी को हम कैसे लेते हैं, दैट वी हैव टू थिंक। और उसके लिए बहुत जरूरी है ये जानना कि एज पर वास्तु प्रिंसिपल्स हम कैसे अपने घर पे पूजा की जगह बनाए। क्योंकि आप ये देखिए लिसनर्स कि आप जब पूजा का जगह जहाँ पे दुर्गा की पूजा के लिए उनको जगह देते हैं, अकॉर्डिंगली अगर आप अपने घर को डेकोर करते हैं तो यू हैव टू प्लेस योर पूजा रूम इन नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। Because if you're having a puja room in northeast corner, it helps to purify your environment and it will always be positivity. Because northeast is related with Jupiter planet, जो उससे जुड़ी हुई आपको positive vibes देता है। अब साथ ही साथ बहुत जरूरी है, you have to introduce water. मैं हमेशा कहती हूँ 5 elements हैं, water, air, earth, fire, जिसमें water है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल वो भी वास्तु में प्ले करता है। बिकॉज वाटर सिंबलाइजेस कामनेस इन योर सेल्फ। अगर आपका वाटर एलिमेंट कम होगा तो यू विल गेट लॉस ऑफ नेगेटिविटी, लॉस ऑफ टेंशन इन योर होम। तो उसको पॉजिटिव और हैप्पी वाइब्स के लिए आपको क्या करना है, नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट में आप वाटर फाउंटेन लगा सकते हैं। और इफ यू वॉन्ट टू अट्रैक्ट पॉजिटिव एनर्जी और यू वॉन्ट टू अट्रैक्ट मनी, तो आपको फिश एक्वेरियम अगर आप नॉर्थ कॉर्नर में घर के रखते हैं या साउथ ईस्ट कॉर्नर में रखते हैं तो आपके फाइनेंस में ग्रो तो करता ही करता है। लेकिन साथ ही साथ में दुर्गा पूजा में जहां आप पूजा का रूम बनाएंगे वहां पर आप एक वाटर एलिमेंट को जरूर दीजिए। वाटर एलिमेंट मीन्स कि आप किसी भी पॉट में पानी भर के उस कॉर्नर में रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है, यू हैव टू ट्राई टू गिव पर्पल कलर। जितना आप पर्पल कलर के फ्लावर्स
या आप पर्पल कलर की कोई भी पेंटिंग खासकर नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट में रखते हैं तो इट रिप्रेजेंट्स वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी टू। इवन प्लेसिंग अ मनी प्लांट इन अ पर्पल कलर्ड पॉट कैन ऑल्सो एक्ट एज सब्स्टिट्यूट, इट ऑल्सो हेल्प्स यू। ये मैं आपको खासकर दुर्गा पूजा के टाइम में मैं बता रही हूँ, इवन कि आप सेम ही चीज आगे दिवाली तक भी इसको अपने साथ में रख सकते हैं, क्योंकि यहीं से आपको पॉजिटिव एनर्जी लेनी है। और खास कर में दुर्गा पूजा में जब हम लोग 9 days to 10 days, कई लोग 8 days में पूजा करते हैं रेनी, कोई 9 days का करता है, कोई 10 days का करता है, उन 10 days के अंडर में आपको जहां पे आप रख रहे हैं यू हैव टू फेस टुवर्ड्स नॉर्थ और ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट वाइल इन प्रेयर, बिकॉज यू हैव टू गेट ब्लेसिंग। नॉर्थ है जहां से आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, नॉर्थ ईस्ट है जहां से आप जुपिटर से ब्लेसिंग ले रहे हैं, और ईस्ट है वो आपको जो सनलाइट एनर्जी है वो आपको एक फोर्स देती है जहां पे आप अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं उस गॉड के साथ में। अब जब आप उसका डेकोर करेंगे वहां पर आपको खास तौर पे दुर्गा पूजा में जितना आप रेड फ्लावर्स के साथ में पर्पल फ्लावर्स को ऑफर करते हैं उतना ही माँ दुर्गा को पसंद है, क्योंकि रेड फ्लावर आपको जो है वो फायर को भी रिप्रेजेंट करता है, और दुर्गा की अगर देखा जाए तो उसको हम फायर एलिमेंट के साथ बहुत ज्यादा जोड़ते हैं जहां पे है शक्ति, एंड व्हेन यू गेट द पावर हाउ यू गेट द करेज दैट इज विद फायर एलिमेंट। सो यू हैव टू बैलेंस द फायर एलिमेंट विद रेड कलर्स, रेड क्लोथ ले सकते हैं। आपने कभी भी देखा होगा लिसनर्स कि जब भी हम दुर्गा पूजा करते हैं व्हाई वी एडवाइज टू गो फॉर रेड कलर्स, इवन कि रिनी आप भी देखते हैं कि आप लोग जब सिंधु खेला खेलते हैं व्हाइट और रेड को लेते हैं, बिकॉज व्हाइट रिप्रेजेंट कामनेस विद द वॉटर एलिमेंट एंड रेड रिप्रेजेंट फायर। तो आपको शक्ति के अंदर में जो एक बॉडी के अंदर में हमारे को ये पावर चाहिए, कामनेस चाहिए, दोनों चीजें ही हमारे को हेल्प करती हैं। वंडरफुल। तो लिसनर्स आपने सुन ही लिया कि आपको क्या करना चाहिए, बिकॉज दीज आर समथिंग जो कि आप घर में बैठ के कर सकते हैं। इसके लिए तो आपको कोई भी किसी जगह पे जाने का भी जरूरत नहीं है, एंड स्टिल यू कैन गेट द मैक्सिमम बेनिफिट ऑफ दिस नवरात्रि थ्रू वास्तु। वेल, मैं आपको फिर से बताना चाहूंगी कि रिवा कुमार इज एन ऑथोरिटी ऑन वास्तु विथ ऑलमोस्ट 34 years ऑफ एक्सपीरियंस विथ इन्यूमरेबल फॉलोअर्स वर्ल्ड वाइड, एंड ऑल ऑफ देम हैव बीन बेनिफिटेड इन द पास्ट एंड देयर नंबर is growing day by day। जी हाँ, अगर आपको कंसल्ट करनी है अबाउट होम्स, ऑफिसेस, बिजनेस प्लेसेस, कॉर्पोरेट्स एटसेट्रा, देन शी हैज एन इंट्यूटिव पर्सनैलिटी एंड कैन सेंस नेगेटिव एंड पॉजिटिव एनर्जीज इन बिल्डिंग स्ट्रक्चर, ह्यूमन बॉडीज, और साथ ही साथ वो आपको रेमेडीज भी बता सकते हैं विदाउट डेमोलिशन यूजिंग साइंटिफिक लॉजिक्स ओनली। यू नो, ये विदाउट डेमोलिशन पार्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि काफी सारे जगह पे हम देखते हैं कि वास्तु में यू नो पीपल आस्क यू टू ब्रेक डाउन थिंग्स एंड इट समटाइम्स बिकम्स वेरी वेरी डिफिकल्ट, पर रेवा जी हैज स्पेशलाइज इन दिस फील्ड दैट विदाउट डेमोलिशन यू कैन एक्चुअली मेक सम वास्तु चेंजेस इन योर लाइफ। नंबर एक बार फिर से खास आपके लिए 5108683338। यू कैन ईमेल हर divineavc@gmail.com और जरूर चेक करें worldofdivinevastu.com। वापस आते हैं रेवा जी की तरफ। रेवा जी, दिस इज यू नो लाइक सच ग्रेट यू नो, आपने जो नुस्खे बताए ये करने से हमें इतना कुछ ज्यादा मिलेगा, पर ये बताएं हमारे लिसनर्स के लिए कि नवरात्रि के बाद जब वैसे भी अभी 7 दिन में तो पितृपक्ष इज गोइंग टू एंड एंड देन वी विल स्टार्ट वर्शिपिंग माँ दुर्गा, और फिर इसके बाद भी अगर लक्ष्मी पूजा तक या फिर दिवाली तक लोगों को अगर वो कुछ कर सके टू हैव बेटर वेल्थ, क्योंकि वेल्थ तो सबको जरूरी है एंड दे वांट इट, तो फिर वेल्थ के लिए क्या करना चाहिए? बिल्कुल आपने सही कहा, दैट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, वेल्थ भी जरूरी है, क्योंकि अच्छी हेल्थ है तो उसको अच्छा हेल्थ को रखने के लिए भी वेल्थ जरूरी है, अच्छी लाइफ को जीने के लिए भी वेल्थ जरूरी है, इसमें कोई झूठ नहीं है, लेकिन ओवर किसी चीज की तरफ नहीं जाना चाहिए, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको बोला कि दिस फेस्टिवल नवरात्रि दुर्गा पूजा इस फेस्टिवल फॉर 9 nights, अगर हम इसमें देखें द फर्स्ट 3 days बिलोंग टू गॉडेस दुर्गा हु सिग्निफाइज पावर एंड एनर्जी लिसनर्स, एंड द नेक्स्ट 3 days विच कम्स दैट इज टू towards goddess Lakshmi who bless us with wealth and prosperity, and the last 3 days are devoted to goddess Saraswati who always blesses with the spiritual knowledge. So
तो हमारे को ये 9 डेज उसी तरीके से आपको करने हैं। खास करके मैं आपको एक चीज बहुत आज बताना चाहती हूँ, आई डोंट नो कि आपको किसी और ने बताया कि नहीं, इफ यू बिलीव इन ऑल दिस थिंग्स, सॉरी, क्योंकि माँ लक्ष्मी का जब जन्म हुआ था, बर्थ हुआ था, दैट वॉज अ अनुराधा नक्षत्र, जैसे हम लोग बोलते हैं नक्षत्र होते हैं हर किसी की लाइफ में। आप लोग भी पैदा होंगे तो आपके पेरेंट्स को पता होगा कि आपका ये नक्षत्र है या कैसे है। माँ लक्ष्मी का जब जन्म हुआ था अनुराधा नक्षत्र में हुआ था, और फॉर्चुनेटली आफ्टर थाउजेंड ऑफ थाउजेंड ईयर्स इस नवरात्रि पर सेप्टेम्बर 30th को, इट्स फ्राइडे, September 30th is Friday, and on that day is a Anuradha Nakshatra. That's a very, very auspicious day. सबसे पहले नवरात्रि है, second Friday है, तीसरा Anuradha Nakshatra, और इन तीनों चीजों से ऊपर क्या है listeners? That is कि माँ लक्ष्मी का दिन है। फ्राइडे हम हमेशा माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, और उस दिन खास तौर पर अगर देखें तो जो हमारे को नवरात्रि का अकाउंट करते हैं तो फिफ्थ डे आता है, जिसको हम बोलते हैं फिफ्थ नवरात्रि है। इट्स वेरी वेरी पावरफुल डे, इट्स वेरी वेरी ऑस्पिशियस डे, जहां पर आपका वेल्थ से जुड़ा हुआ कोई सवाल है, जहां पर आप अपने फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहे हैं, या आप ये सोच सकते हैं कि हमारे को किसी तरह की बच्चों से जुड़ी कोई प्रॉब्लम है, हेल्थ इश्यूज हैं, या पैसा अगर आपके घर पे नहीं रुक रहा, जॉब में नहीं है, करियर नहीं है, बिजनेस को नहीं करा, उन सबके सवालों का जवाब आप ले सकते हैं अगर आप 30th September को खास तौर पे एक टिप अगर करते हैं, एक रेमेडी है, एक टिप है, आप किसी तरीके भी समझिए, बहुत सिंपल है, एंड इट इज नथिंग लाइक दिस दैट दिस इज रिलेटेड विद ओनली हिंदू रिलीजन। याद रखिए लिसनर्स, भगवान एक है, सिर्फ चेहरे अलग अलग हैं, उसका मानने का तरीका अलग अलग है। हम लोग कैंडल भी जलाते हैं, हम घी का दिया भी जलाते हैं, दीपक भी जलाते हैं, तो देखा जाए हर तरह से जो वो फ्लेम है वो फायर के थ्रू ही हम उस एनर्जी को देते हैं। चाहे आप मंदिर चले जाइए, मस्जिद चले जाइए, गुरुद्वारा चले जाइए, कहीं पे भी चले जाइए, भगवान को एक ही तरह से माना जाता है। तो खास तौर पे 30th September के लिए, उसके लिए आपको तैयारी क्या करनी है आप करिए, लेकिन जब 27th September को आप मेरे साथ जुड़ेंगे उस दिन मैं आपको बताऊंगी कि आपको 30th को क्या करना है। लेकिन आपको तैयारी क्या करके रखनी है, आपको कोई भी मेटल की, अगर आप ये सोचते हैं कि अगर आपको ब्रास की प्लेट मिल जाए, कॉपर की नहीं, ब्रास की बड़ी प्लेट मिल जाए तो बहुत अच्छी है, अदरवाइज यू कैन बाय फ्रॉम मार्केट, अगर घर पे है तो भी अच्छा है। उसके साथ में आपको छोटे छोटे मिट्टी के दिए चाहिए, 16 नंबर चाहिए उसका, सॉरी 16 दिए के साथ में आपको देसी घी, गाय का देसी घी हो वो बहुत अच्छा है, और कॉटन विक या आप कलावा जिसको रेड मोली भी बोलते हैं उसकी विक्स भी रख सकते हैं। सिर्फ आपको ये सामान चाहिए, उसकी आप प्रिपरेशन, उसकी आप तैयारी करके रखिए, इसको कैसे यूज करना है, कैसे पूजा करनी है, कैसे इसका हमने फायदा उठाना है 30th September को, दैट आई विल शेयर विथ यू ऑन 27th September एट सेम टाइम, और इसी शो में मैं आपके साथ से बताऊंगी जिसका आपको पूरा पूरा फायदा होता है। इस अनुराधा नक्षत्र को आप जरूर से जरूर फॉलो कीजिए, जहां से आप अपनी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकते हैं। वंडरफुल, तो 27 का जो शो है लिसनर्स वो तो आप मिस कर ही नहीं सकते, बिकॉज यू नो दैट यू विल हैव सो मेनी थिंग्स। यू नो मीन वाइल रीवा जी, यू प्लीज टेक सम वाटर एंड लेट मी टेल ऑल आर लिसनर्स कि हाउ कैन दे कनेक्ट टू यू फॉर बेटर असिस्टेंस। जी हाँ, फोन नंबर नोट कर लीजिए, 5108683338। एक बार फिर से खास आपके लिए, 5108683338। यू कैन ईमेल हर divineavc@gmail.com, और जरूर चेक करें worldofdivinevastu.com। यू नो, अगर कोई भी रेजिडेंशियल, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल, टाउनशिप वास्तुशास्त्र कंसल्टेशन आपको करनी है, अगर आपको कोई भी वास्तुशास्त्र की सर्वेज, मैप्स, ऑडिट, एनालिसिस एंड करेक्शंस वगैरह करवानी है, या फिर आप सोच रहे हैं कि यू नीड अ साइंटिफिक अप्रोच टू वास्तु रिलेटेड प्रॉब्लम्स, तो फिर डेफिनेटली यू कैन कंसल्ट रीवा कुमार फ्रॉम वर्ल्ड ऑफ डिवाइन वास्तु। इसके
इसके साथ ही साथ वास्तुशास्त्र शॉप जो इन्होंने सेटअप किया है, इट हैज ऑल द काइंड्स ऑफ सुपर पिरामिड्स, द क्रिस्टल्स, द यंत्रास एंड डिफरेंट वास्तु रिलेटेड आइटम्स. तो इन सभी के सभी अगर आपको चाहिए या फिर यू वॉन्ट टू चेक देम आउट, यू शुड ऑलवेज चेक आउट worldofdivinevastu.com या फिर रेवा कुमार के साथ एक पर्सनल अपॉइंटमेंट आप फिक्स कर ही सकते हैं. नंबर एक बार फिर से खास आपके लिए 510-868-3338. वेल रेवा जी, वापस आते हैं इन दिस शो. हमने बातें की अबाउट वेल्थ, हमने बातें की कि नवरात्रि में हमें क्या करना चाहिए. ये बताएं कि ये जो फेस्टिव सीजन है, इस टाइम पे एक्चुअली हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि देयर इज अ लॉट ऑफ वेदर चेंज और लोग सिक हो रहे हैं, तो हेल्थ के लिए क्या हम हमारे घर में कुछ वास्तु चेंजेस कर सकते हैं टू हैव अ बेटर हेल्थ? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं. खासकर हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है. और इसको अगर आप चेंज करना चाहें तो इस मंडे से, सबसे पहले तो संडे को, जैसे कि आपने बोला कि मैंने पहले ही बताया और आपने भी बताया कि हमारा पितृपक्ष खत्म होगा संडे को. आप अपने घर का पूरा पहले तो हेल्थ देखिए. जहां पर क्लटर होगा वहां हेल्थ इश्यूज आते ही आते हैं. तो आप पहले डी क्लटर कर सकते हैं. सैटरडे संडे आपके पास में पूरा जस्ट डी क्लटर. डीक्लटर अगर आप देख रहे हैं कि आपके घर में बहुत ज्यादा हेल्थ इश्यूज है, बहुत बार बार कोई बीमार रह रहा है और उसकी हेल्थ को मेडिसिन ले रहा है, रेस्पॉन्स नहीं दे रही, अनवांटेड एक्सपेंडिचर्स हैं डॉक्टर्स के लिए, या आपको बार बार हॉस्पिटल जाना पड़ रहा है, तो उसके लिए आपको कैसे करना है? यू हैव टू रेक्टिफाई, प्लस यू हैव टू डीक्लटर योर हाउस. प्लस यह थे कि आपकी क्या इलेक्ट्रॉनिक्स कहीं गलत जगह पे तो नहीं है, या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स खराब तो नहीं है. मीन्स कि जैसे कि कई बार हो जाता है रेनी जी, कंप्यूटर खराब है या हमारे फोन खराब है या लाइट फ्यूज हो गया, कुछ हो गया, लेकिन स्टिल वी आर हैविंग एट होम, चाहे आपने उसको गैराज में भी रखा है, डीक्लटर देम बिकॉज दीज थिंग्स आर डेड एंड डेड थिंग्स वी कैन नॉट कीप एट होम. आप मंडे को स्वागत कर रहे हैं, वेलकम कर रहे हैं पॉजिटिव, तो उससे पहले आप सब नेगेटिविटी को बाहर निकाल दीजिए. सेकेंडली, अगर आप देख रहे हैं कि जहां कोई बीमार है उसके रूम को देखिए, उसके रूम के अंदर बेड के नीचे से कहीं कोई वायर तो नहीं जा रही है, या उस वायर की जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं उसकी वजह से भी प्रॉब्लम होता है. और खास करके बहुत जरूरी है, वहां पर उनके रूम में रेड और ब्लैक कलर नहीं होना चाहिए. अगर बेडरूम में बहुत ज्यादा रेड कलर या ब्लैक कलर रहेंगे तो वो आपको ब्लड लॉस से जुड़ी हुई प्रॉब्लम लेकर आता है. कोई ना कहीं पे भगवान का एक्सीडेंट हो जाता है या कुछ ऐसे इश्यूज आते हैं. या अगर आपका साउथ ईस्ट बेडरूम में हो, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में बेडरूम होगा तो वहां पर भी बहुत ज्यादा बीमारी के, तकलीफ के, आपका हेल्थ खराब के इश्यूज रहते हैं. बट इट कैन बी रेक्टिफाई. ऐसा कहीं नहीं है कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं है. ऑलवेज रिमेंबर दैट एवरी प्रॉब्लम इज हैविंग अ सोल्यूशन. एंड वर्ल्ड ऑफ वास्तु ऑलवेज एडवाइज कि येस वी कैन रेक्टिफाई दिस डिफेक्ट बाय विदाउट डूइंग एनी रेनोवेशन और रिमॉडलिंग. हमारे को कहीं उसकी रेनोवेशन या रिमॉडलिंग की जरूरत नहीं पड़ती. हेल्थ के लिए जहां पर आप देखिए कि आपका नॉर्थ ईस्ट में अगर टॉयलेट है या साउथ वेस्ट में अगर बाथरूम है तो वहां पर भी घर में मेल मेंबर्स को, फीमेल को, या घर में जो भी बड़ा बच्चा होगा उसको प्रॉब्लम आती है. अब मैंने आपको क्यों नॉर्थ ईस्ट और साउथ वेस्ट बोला है, बिकॉज जैसे कि योगा करते हैं आप, तो अपने आपकी बॉडी के 7 चक्रास हैं. बिकॉज आवर हेड इज द नॉर्थ ईस्ट को हम काउंट करते हैं एज पर वास्तु इमेज, और साउथ वेस्ट हमारा डाउन आता है. नाउ यू हैव टू इनहेंस 7 चक्रास. लिसनर, जब आप 7 चक्रास को कहते हैं देन सेंटर ऑफ योर हाउस, अगर हमारे घर का सेंटर ऑफ हाउस जिसको हमारी बॉडी के अंदर में हमारी नाभि है, लेवल है, उससे रिलेटेड है, तो आप अपने 7 चक्रास पे अपनी बॉडी के भी 7 चक्रास देखिए. उसी को ही आप विजुलाइज कीजिए कि आपके घर के 7 चक्रास कहाँ हैं. आपके घर के 7 चक्रास स्टार्ट होते हैं फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट टू साउथ वेस्ट डायगनली एंड देन द सेंटर कम्स इन दैट. जब वो सेंटर आता है, क्या वो डिप्रेस तो नहीं है? क्या उस सेंटर में स्टेयर्स तो नहीं जा रही हैं? या सेंटर ऑफ हाउस आपके पास किचन तो नहीं है, या स्टेयर्स के नीचे टॉयलेट तो नहीं है? जब ये 3 मेन पॉइंट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट, सेंटर एंड साउथ वेस्ट, ये डिफेक्ट इन एनी हाउस, एनी बिजनेस प्लेस, देयर आर लॉट्स ऑफ हेल्थ इश्यूज आर देयर. उन हेल्थ इश्यूज को कैसे हम रेक्टिफाई कर सकते हैं, वहां पर वर्ल्ड ऑफ डिवाइन वास्तु आपकी हमेशा हेल्प करता है.
वाओ, तो दिस इज समथिंग इनक्रेडिबल, क्योंकि मुझे लगता है कि रेडियो जिंदगी लिसनर्स वेल्थ के साथ साथ हेल्थ इज आई थिंक द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, एंड रीवा जी ने कितनी बाखूबी से बता दिया कि हाउ कैन यू टेक केयर ऑफ योर हेल्थ इन दिस सीजन, बिकॉज देयर इज लाइक अ लॉट ऑफ वेदर वेरिएशन या यू नो एवरी डे, एंड साथ ही साथ देयर इज द फेस्टिवल सीजन कमिंग इन. तो मुझे पता है कि टाइम इज रनिंग आउट, वी हैव अराउंड 2.5 minutes इन हैंड, बट आई थिंक दीज आर सच इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दैट यू हैव रिसीव टूडे कि यू मस्ट हैव नोटेड इट डाउन. अगर आपने नहीं किया है, अगर आपको लगता है कि नहीं, आपको एक बार रिवाजी से पर्सनली मिलना चाहिए, एक अपॉइंटमेंट फिक्स करना चाहिए फॉर योर होम या फिर फॉर योर ऑफिस, फॉर योर रिलेशनशिप इश्यूज, तो नंबर नोट कर लीजिए 5108683338. You can always check worldofdivinevastu.com and you can email divineavc@gmail.com. Well, agar aapko lagta hai ki you know you can just bring her in your office ya fir any of the corporate events for lectures, presentations, seminars या फिर आर्टिकल्स के लिए, यू कैन ऑलवेज कॉन्टेक्ट हर. नंबर एक बार फिर से खास आपके लिए 5108683338. यू आर लिसनिंग टू रीवा कुमार एंड दिस इज मॉर्निंग टी विथ रीवा कुमार. रीवा जी, हमारे पास टाइम है बस 2 मिनट, पर मुझे पता है एवरी वीक यू कम एंड यू ऑलवेज गिव आर लिसनर्स अमेजिंग टिप्स फॉर दिस वीक. तो फिर आज प्लीज हमें कुछ ना कुछ तो बताइए. जी रीनी, मैं बिल्कुल टिप देना चाहूंगी, और उसके साथ में अगर हमारे सभी लिसनर्स, मैं आपको ये भी कहना चाहूंगी कि अगर आप 9 दिन में माँ दुर्गा का पूरा पूजा करते हैं, उनका पूरा श्रृंगार करते हैं, एज वास्तु प्रिंसिपल डेज एवरीथिंग अकॉर्डिंग टू माँ दुर्गा, उन्हीं के 9 रूप के साथ में किस दिन उनका किस कलर के साथ उनका श्रृंगार किया जाए, या आप क्या कपड़ा पहन के, किस कलर का कपड़ा पहन के, ताकि हम पॉजिटिव एनर्जी ले सकें, उस वाइब्स को अट्रैक्ट कर सकें, उस ब्लेसिंग्स को ले सकें, अगर आप ऐसा कोई भी सवाल है तो आपको, जी हाँ, आप मुझे कॉल कर सकते हैं बिल्कुल मेरे नंबर पे, जहां पर मैं आपके साथ में पूरा, आई एम नॉट चार्जिंग एनीथिंग फॉर दैट, आपके साथ में पूरा मैं शेयर करूंगी कि 9 डेज आप कौन सा कलर में माँ का श्रृंगार करें, दुर्गा माँ का, और आप कौन सा कलर खुद भी पहने, ताकि आपको और भी पॉजिटिव एनर्जी और ब्लेसिंग्स मिले. फॉर दैट यू कैन कॉल मी और टेक्स्ट मी दैट यू आर इंटरेस्टेड टू नो, इमीडिएटली मैं आपको पूरा का पूरा आपके साथ में शेयर करूंगी, और या आप हमारे फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं, दैट इज वर्ल्ड ऑफ डिवाइन वास्तु. अब आता है, जाते जाते आपको टिप देके जा रही हूँ. टिप तो जितनी दे कम, जितनी भी दे उतनी ही कम है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, 26 सितंबर मंडे को दुर्गा पूजा करने से पहले आप अपने घर के मेन एंट्रेंस डोर पर जरूर से जरूर मैंगो लीव्स या अशोका लीव्स की तोरण जरूर लगाइए. मैंगो लीव्स, अशोका लीव्स की तोरण को लगाने से सबसे बड़ा ये फायदा है कि कोई भी नेगेटिविटी, नेगेटिव वाइब्स घर के अंदर एंटर नहीं करती. मेरे पास बहुत बार कई बार सवाल आता है रेनी कि रेवा जी, हमारा सब ठीक चल रहा होता है, लेकिन फेस्टिवल जैसे ही स्टार्ट होता है हमारे घर में झगड़ा हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाती है, बिकॉज स्टिल देयर इज अ नेगेटिविटी फोर्स इज देयर. जब आप कभी घर की क्लीनिंग करते हैं तो देखते हैं कि कूड़ा करकट निकलता है, तभी मैंने आपसे बोला है कि सैटरडे संडे को आप क्लीन कीजिए घर को, ताकि सब गंदगी निकल आए. लेकिन उसके साथ साथ ही मंडे मॉर्निंग को आप घर के बाहर तोरण जरूर से लगाइए, मैंगो लीव्स की या अशोका लीव्स की, एंड नंबर हैज टू बी ऑफ लीव्स इज 5, 7 और 9. इन 3 में से कोई भी नंबर की आप उस लीव्स को लगाइए, और साथ ही साथ में उन्हीं लीव्स के ऊपर में छोटा छोटा लाल रंग का सिंदूर का टीका जरूर लगा के उन्हें हैंग कीजिए, एंड देन यू स्टार्ट योर फेस्टिवल विथ पॉजिटिव एनर्जी. हमारी भी यही विनती है, यही प्रार्थना है उस माँ दुर्गा से कि वो 9 दिन हर रूप में आपके घर में आए, आपके 9 ही जो डिजायर्स हैं, पूरी 9 डिजायर्स होती हैं, हमारी इसके लिए भी हम कभी बात करेंगे, आपकी हर डिजायर पूरी हो. वंडरफुल. और इसी के साथ ही साथ आज के लिए बस इतना ही. चाय पे चुस्की लेते रहिए, पर वापस आइए नेक्स्ट वीक सेम डे सेम टाइम. थैंक यू सो मच रीवा जी फॉर योर टाइम. डू यू विश फॉर अ हैप्पियर फैमिली लाइफ? आर यू स्ट्रगलिंग विथ योर करियर और पर्सनल फाइनेंसेस?
Many of these problems can be solved by simply redefining the spaces where we live and work. The ancient Indian architectural science of Vastu Shastra has been used for centuries to help people come into harmony with their environment. Vastu Shastra can bring your mind, body, and soul into alignment with your home, giving you the power to create positive change in all aspects of your life. Introducing Rewa Kumar, PhD, the Bay Area's premier authority in Vastu Shastra. Rewa Kumar can help you create a positive environment in your home or office. We already know taking care of mind and body is very important. Same way, giving attention to your living and workspace can create incredible change in your life. To learn more information or to schedule a consultation, call or go online today.